गुड मॉर्निंग बच्चों। आई एम निधि मिश्रा फ्रॉम नारायण पब्लिक स्कूल। बच्चों, ये आपकी इंग्लिश क्लास चल रही है और हम क्या पढ़ रहे हैं? फोनिक्स साउंड ऑफ यू। अभी तक हम क्या क्या पढ़े? फोनिक साउंड ऑफ ए, फोनिक साउंड ऑफ ई, फोनिक साउंड ऑफ आई, फोनिक साउंड ऑफ ओ। आज की क्लास में हम क्या सीखेंगे बच्चों? फोनिक साउंड ऑफ यू। ओके, तो बच्चों यू की ध्वनि क्या होती है? अ। हम लोग बोलते हैं ना यू फॉर अम्ब्रेला, तो यू की ध्वनि क्या हुई? अ। ओके, अब देखो टी यू बी, इसको क्या पढ़ेंगे? ट। सी यू पी, क्या पढ़ेंगे? कप। जे यू जी, जग। एच यू टी, इसको क्या पढ़ेंगे? हट। आर यू एन, क्या पढ़ेंगे? रन। एम यू जी, मग। टब, हट, कप, रन, जग, मग। ओके बच्चों, एक बार और देखो। टब, हट, कप, रन, जग, मग। तो बच्चों आप लोग को समझ आया होगा कि यू की ध्वनि क्या होती है? अ। ठीक है, ये देखिए हमने यहाँ पे लिखा है यू की ध्वनि अ। तो बच्चों आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। ओके बच्चों, थैंक यू वेरी मच।